हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर सरबजीत राला। आज हम एक साथ पढ़ेंगे न्यू टॉपिक इफेक्ट ऑफ द सब्सिट्यूएंट्स ऑन द स्टेबिलिटी ऑफ बेंजिल कार्बेनाइन। सो व्हाट आर द डिफरेंट इफेक्ट ऑफ द सब्सिट्यूएंट ऑन द स्टेबिलिटी ऑफ बेंजिल कार्बेनाइन। सो सी हियर दैट इफ वी हैव हियर CH2 एंड दिस इज द बेंजिल कार्बेनाइन एंड ऑन अदर हैंड इफ वी हैव CH2 and here is OCH3. This is called paramethoxybenzylcarbenine. It is the paramethoxybenzylcarbenine and on this side we have here the benzyl carbenine and on the para position is the nitro and this is called here para nitro benzyl carbenine and this is the simple benzyl carbenine. Now we have to compare the stability of all these three on the basis of the effect of the substituent. So see here that in the case of benzyl carbenine, there is no substituent is present here and therefore the negative charge is on this carbon atom, so therefore it is the unstable. But in the case of this is the paramethoxybenzylcarbenine. So if this is electron donating, if this is the electron donating, this methoxy group is electron donating, if it donate the electron density, see here that agar ye electron density donate karega to ye electron density jo hai that will go to this carbon atom and therefore there will be the increase in the electron density. So therefore is carbon ke upar electron density jo hai wo badh jayegi. सी है दैट कार्बन के ऊपर तो पहले से नेगेटिव चार्ज है, अगर उसके ऊपर नेगेटिव चार्ज है तो एक्सटेंट ऑफ द और इंटेंसिटी ऑफ द नेगेटिव चार्ज विल मोर इन द केस ऑफ पैरामेथॉक्सी बेंजिल कार्बेनाइन बिकॉज ये जो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है वो इस कार्बन के ऊपर इलेक्ट्रोनेसिटी बढ़ा देगा. अगर इलेक्ट्रोनेसिटी बढ़ जाएगी तो ये अनस्टेबल हो जाएगा. बट इन द केस ऑफ इफ वी टॉक अबाउट हेयर ऑन द केस ऑफ द पैरा नाइट्रो बेंजिल कार्बेनाइन, this group is electron withdrawing. अगर ये electron withdrawing है then mean to say ये इस तरफ से electron density withdraw करेगा, तो यहां से अगर वो electron density withdraw करता है तो therefore electron density will be withdrawn toward this side and therefore this intensity of the negative charge will decrease here and therefore if this intensity will decrease तो then it becomes stabilized as compared to benzyl and paramethoxy benzyl carbenine. So this the substituent which is the nitro, which is the electron withdrawing group. So therefore electron withdrawing group if attached to the benzyl carbenine to it withdraw the electron density toward itself, so therefore it become the stabilized. So ye jo nitro group hai wo benzyl carbenine ko stabilize kar dega. बट इन द केस ऑफ पैरामेथोक्सी बेंजिल कार्बेनाइन ये इसको इलेक्ट्रोनेसिटी डोनेट करेगा. अगर ये इलेक्ट्रोनेसिटी डोनेट करेगा तो देयर फॉर द इंटेंसिटी ऑफ द नेगेटिव चार्ज विल इंक्रीज ऑन दिस कार्बन एटम, देयर फॉर इट बिकम द अनस्टेबल. सो इफ वी ड्रॉ द डायग्राम ऑफ दिस वन, लेट आई वॉन्ट टू एक्सप्लेन बाय द डायग्रामेटिकली लाइक दिस वे. इफ वी हैव हेयर CH2 and here is N, यहाँ पे ये double bond है और ये O, this carry negative charge और यहाँ पे double bond है, तो nitrogen के ऊपर यहाँ पे कौन सा charge आएगा? positive. ये nitrogen के ऊपर positive charge मैंने क्यों लिखा है? अभी कहूँगी nitrogen की जो valency है वो 3 होती है, 1, 2, 3 और ये 4. यहाँ पे ये जो ये वाला जो bond है जो नाइट्रोजन के लोन पेयर हैं उसने अपने लोन पेयर इस ऑक्सीजन को डोनेट किए हैं एंड दैट्स व्हाई दिस इज द हेयर कोऑर्डिनेट बॉन्ड. तो दिस ये जो नाइट्रो ग्रुप है ये इलेक्ट्रॉन विदड्रॉइंग है बिकॉज दिस इज एन इलेक्ट्रॉन विदड्रॉइंग ग्रुप. और यहां पे अगर
मैं इसी की बात डिस्कशन कर रहा हूं कि ये जो NO2 है वो अपनी तरफ इलेक्ट्रॉन विदड्रा करेगा। वो कैसे कि अगर ये ऑक्सीजन अपनी तरफ इलेक्ट्रॉन डेंसिटी विदड्रा करेगा तो ये वाला बॉन्ड जो है वो यहां पे शिफ्ट कर जाएगा, ये वाला यहां पे शिफ्ट कर जाएगा और ये यहां पे आ जाएगा। तो देयरफॉर द जो कार्बन के ऊपर नेगेटिव चार्ज था दैट हैज बीन डैमेज बिकॉज द नाइट्रो ग्रुप ने अपनी तरफ इलेक्ट्रॉन विदड्रा किए। सो देयरफॉर इट विल बिकम नाउ हेयर, it will be the like this way it will become here double, ye wala double bond aa jayega and here is the o negative charge, yahan pe o ke upar negative charge aur yahan pe ye wala bond as such hai, ye wala bond yahan pe aa gaya and after that yahan pe ch2 ye double bond character aa jayega. Now see here that car nitrogen ke upar to positive charge rahega hi, so इट इज ईजी टू अकोमोडेट द नेगेटिव चार्ज बाय दिस ऑक्सीजन एटम। अगर ये NO2 इलेक्ट्रॉन विदड्रॉइंग ग्रुप है तो ये यहां पर जब ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी विदड्रा करेगा सो देयर फोर इट बिकम स्टेबल बिकॉज ऑक्सीजन बींग एन इलेक्ट्रॉन एक्टिव कैन इजिली अकोमोडेट द नेगेटिव चार्ज, बट हेयर यहां पर कार्बन के ऊपर अगर पॉजिटिव चार्ज हो तो देयर फोर डू नॉट इट रिजल्टिंग इन टू द अनस्टेबिलिटी। सो आई वॉन्ट एक्सप्लेन हेयर दैट कि दिस इज द फैक्ट ऑफ द इलेक्ट्रॉन विदड्रॉइंग ग्रुप। तो बाय दिस वे वी कैन एक्सप्लेन द मैकेनिज्म ऑफ द इलेक्ट्रॉन विदड्रॉइंग ग्रुप ऑफ द जो सब्सिट्यूएंट नाइट्रो है वो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी विदड्रा कर लेता है एंड रिजल्टिंग इन टू द स्टेबिलिटी ऑफ द पैरा नाइट्रो बेंजिल कार्बेन आयन। सो देयर फोर इन द रिजल्ट वी हैव कंक्लूडेड दैट पैरा नाइट्रो बेंजिल कार्बेन आयन इज द मोर स्टेबल देन दैट ऑफ द बेंजिल कार्बेन आयन एंड बेंजिल कार्बेन आयन इज मोर स्टेबल देन दैट ऑफ द पैरामेथॉक्सी बेंजिल कार्बेन आयन। सो दिस इज द अनस्टेबल एंड दिस इज द मोस्ट स्टेबल आउट ऑफ दिस थ्री। सो थैंक यू फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए प्लीज इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और कमेंट्स करके बताएं।